रंभा जी, पिकअप द कॉल। रंभा जी, आपसे काम है किसी को तो आपको कॉल किया है। अगर आपके पास थोड़ा सा समय हो तो उसका कॉल उठाइए और जानिए कि आपसे बात करना चाहता है, आपसे कितना ज़रूरी काम है तो आपको कॉल किया है। रंभा जी, पिकअप द कॉल। रंभा जी, कॉल उठाकर बात कीजिए। रंभा जी, प्लीज़ कॉल उठाएं।